morning students, good morning everyone. This is Dr. Anurag Singh. I welcome you on board to the present session of Daily Current Affairs Express on India's largest online learning platform, that is Unacademy. Unacademy के YouTube channel Let's Crack UPSC CSE में आप सभी लोगों का स्पेशल स्वागत है. आज का सेशन है We are going to see some crucial and relevant current affairs from the Hindu, the Indian Express, Live Mint and Financial Express, relevant from UPSC point of view plus other competition examination point of view. Before proceeding ahead, let me know if I am audible and visible so that we may proceed ahead in today's session. Namaskar, good morning, Jai Hind. Chale shuru karte hain aaj ka session. This is Dr. Anurag, a passionate UPSC mentor and expert in the field for the past one decade in offline mentoring, the past one year in online mentoring upon Unacademy platform. In UPSC, I have appeared twice for the personality test in my four attempts and four mains. I have also worked as Assistant Commissioner of Sales Taxes in Uttar Pradesh State Services through UPPCS examination for 3 years, after which I resigned from the service to pursue my passion of mentoring the UPSC aspirants, which I am doing successfully for the past one decade almost. Telegram channel Unacademy _ Anurag Singh, जुड़ जाइएगा इस session के free PDF and further updates के लिए. I am fit and fine students, I hope all of you are also fit and fine. ये देखिए, सबसे पहले मैं advice करूँगा, combat होने वाला है current affairs के ऊपर. Unacademy UPSC current affairs combat to be held on 14 November 11 AM. Enroll using the code Anurag. This is the India's biggest free scholarship test. और मेरा नाम इस्तेमाल करके आप enroll कीजिए and participate कीजिए to win scholarships out here. You can see. Remember the date 14 November, that is this Sunday 11 AM in the morning. And मैं advice करूँगा, download the Unacademy learning app, subscribe either upon the plus or upon the iconic plus पे live classes and mock test का unlimited access, or iconic में mentorship plan. You can see the plan of 1, 2, 3 year plus and iconic plans. Use a referral code Anurag या discount code Anurag to get a 10% off on these plans and also get my notes, booklets and PDF free of cost. आप मेरे WhatsApp ग्रुप पे जुड़ जाइएगा for the purpose of note sharing. You will not need anything apart from my notes and NCERTs. And there is a special price week going on till 17 November. आप देख सकते हैं 17 November तक 10% price reduce हो गया combo pack पर. Combo means GS plus optional का plus pack या iconic pack. ये देखिए आप देख सकते हैं, आप 1 साल 2 साल 3 साल के कॉम्बो पैक्स पे यूज रेफरल कोड अनुराग टू गेट दिस एक्स्ट्रा 10% ऑफ. एंड एवरीबडी सेज न्यू बैचेस कम अप एंड दिस इज माय प्रोफाइल लिंक अनुराग IAS इज माय प्रोफाइल लिंक अपॉन द अनअकैडमी ऐप. फॉलो कीजिए. अभी 7:30 PM रात में आंसर राइटिंग सेशंस चल रही हैं. अभी MCQ सेशंस शुरू होंगी. बोथ दी सेशंस विल बी फ्री एंड स्पेशल क्लासेस पे रहेंगी ये सेशंस. ठीक है, चलिए तब स्टूडेंट्स, विदाउट वेस्टिंग आवर टाइम लेट्स शिफ्ट टू द करंट अफेयर्स. 12 नवंबर है आज, डेली करंट अफेयर्स एक्सप्रेस ऑफ फाल्कन्स व्यू. हम देखेंगे, हमें तीन अप्रोचेस देखने हैं, डीकोड इंटरलिंक अप्रोच, 360 डिग्री अप्रोच एंड इंटेंसिव रिवीजन अप्रोच फॉर एवरी न्यूज. डीकोड इंटरलिंक अप्रोच इज वेरी वेरी रिलेवेंट फ्रॉम मेन्स पॉइंट ऑफ व्यू, एक्सट्रैक्टिंग 10 वर्ड्स 15 वर्ड्स फ्रॉम द न्यूज एंड लिंकिंग इट इन द आंसर राइटिंग व्हाइल राइटिंग द मेन्स आंसर्स. 360 डिग्री अप्रोच मीन्स खंगालना है उस टॉपिक को, प्रीलिम्स के कितने सवाल निकल सकते हैं वहाँ से ये देखना है. इंटेंसिव रिवीजन मीन्स द नेक्स्ट डे यू हैव टू रिवाइज दैट न्यूज, कि क्या क्या न्यूज आया था बिफोर प्रोसीडिंग अहेड. यस, कॉम्बो पैक में ऑप्शन साथ में है स्टूडेंट्स. ठीक है, सो लेट्स प्रोसीड अहेड. टेक आउट द एटलस स्टूडेंट्स. एटलस इज एसेंशियल GS पेपर 1, 2, 3 मेन्स का सिलेबस निकालिए और 3-4 कलर के पेन निकालिए और न्यूज नोटबुक निकालिए. अब तो लग रहा है आदत सी पड़ गई है आप लोगों को ये चार चीज़ें निकाल कर रखने के लिए. ठीक है, फॉर करंट अफेयर्स इन द मॉर्निंग लेट्स प्रोसीड अहेड. तो सबसे पहला सेट ऑफ न्यूज, लेट्स स्टार्ट फ्रॉम इंटरनेशनल रिलेशंस एंड इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन. फिर हम शिफ्ट करेंगे एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी पे, फिर शिफ्ट करेंगे गवर्नेंस के ऊपर और फिर शिफ्ट करेंगे इकोनॉमी के ऊपर. ठीक है, तो चलिए सबसे पहले स्टूडेंट्स लेट्स सी दिस. कल इंटरनेशनल रिलेशंस एंड इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में न्यूज़ आए थे कुछ. उसमें एक NSA मीट हुआ था अफगानिस्तान के ऊपर, NSA मीट ओवर अफगानिस्तान, नथिंग न्यू. ये देखिए कल इंटरनेशनल रिलेशंस में कुछ ज़्यादा न्यूज़ नहीं आए थे, बस एक NSA मीट ऑन अफगानिस्तान एंड वहाँ डिसाइड किया गया दैट जो भी एड जाएगा, देखिए ध्यान दीजिएगा, अफगानिस्तान के लिए जो भी ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस जाएगा, The humanitarian assistance being given to Afghanistan must be inclusive and must be distributed without any discrimination. Yes, without discrimination, India ने ये बार बार ये बात कही है. ये देखिए
Getting the point. So this was the most relevant news in current affairs, international relations. ठीक है, हम सारे sections में देखेंगे अलग अलग news क्या क्या relevant था. ठीक है, Indian economy में हम देखेंगे, for example, e-governance ने कैसे परेशानी create की exports of goods में. ठीक है, but in international relations this was the most relevant news and this was not at all, उतना आप कह सकते हैं कि कुछ खास news नहीं थे. ठीक है, चलिए आज देखते हैं. एंड ये देखिए सेकंड न्यूज, इंडिया यूएस मॉनिटरिंग डिफेंस ट्रेड प्रोजेक्ट्स. क्या ये भी न्यूज स्टूडेंट्स का लाया था? यस, इंडिया यूएस रिलेशंस, यू कैन जस्ट पुट इट आउट हियर, प्रॉस्पेक्ट्स ऑफ इंडिया यूएस रिलेशंस. प्रॉस्पेक्ट्स का मतलब क्या होता है? संभावनाएं. क्या इंडिया यूएस रिलेशंस इंप्रूव हो सकता है? यस. ऑन विच एरिया? डिफेंस ट्रेड प्रोजेक्ट्स. ये देखिए, स्ट्रेंथनिंग द डायलॉग प्रोसेस एंड ट्रैकिंग द प्रोग्रेस. ये देखिए, क्लियर स्टूडेंट्स? तो दिस वॉज अबाउट द इम्पॉर्टेंट न्यूज अबाउट इंटरनेशनल रिलेशंस जो कल आए थे. आज चलिए शिफ्ट करते हैं इंटरनेशनल रिलेशंस एंड ऑर्गेनाइजेशंस में आज का क्या न्यूज है. लेट्स सी. पहला ये न्यूज, थ्री डेज बैक इट हैड कम, बेलारूस पोलैंड प्रॉब्लम्स. बेलारूस थ्रेटन्स टू कट गैस टू यूरोप. ये देखिए, बेलारूस एक कंट्री है यूरोप का और पोलैंड के साथ उसके रिश्ते खराब हो चुके हैं. पोलैंड नहीं, पूरे यूरोपियन यूनियन के साथ रिश्ते खराब हो चुके हैं. ये देखिए, बेलारूस हैज द रिलेशंस हैव gone down with European Union. You can see it here. Yes, yes. ISA पे हम आएंगे. US joins as the 101 member. ठीक है, तो ये देखिए, Belarus threatens to cut gas to Europe. European Union और Belarus के बीच में बहुत ही relations खराब हो गए. Belarus क्या, the person who is the chief of Belarus, Alexander Lukashenko, वो कह रहा है ये बंदा, ठीक है, that बेलारूस के साथ गड़बड़ी की जा रही है. बेलारूस में मैं बता दूं आपको, थोड़ा इलेक्शंस में प्रॉब्लम्स आ गई हैं एंड इट्स गोइंग फॉर पॉलिटिकल ऑटोक्रेसी, यू कैन से, अंडर दिस अलेक्जेंडर लुकाशेंको. एंड यही वजह है दैट सैंक्शंस लगाए गए थे. इलेक्शंस नहीं हो, अगर होंगे कहीं पे भी, तो देश के डेमोक्रेसी पे बहुत बड़ा एक, यू कैन से, एक सवाल खड़ा हो जाएगा. एंड दैट वॉज वेन द यूरोपियन यूनियन रिस्पॉन्डेड. How did it respond, European Union? It responded by putting sanctions. और बदले में बेलारूस ने कहा कि देखो भाई, सैंक्शन लगा रहे हो, बदले में देखो मैं क्या करता हूँ. तो ये देखिए, बदले में दो चीज़ें हुई. थ्री डेज बैक माइग्रेंट क्राइसिस केम अप. बेलारूस वॉज पुशिंग द माइग्रेंट्स टूवर्ड्स पोलैंड. पोलैंड इज अ पार्ट ऑफ यूरोपियन यूनियन, लेट मी टेल यू. ठीक है, ये देखिए यहाँ पे, ये बेलारूस है. थोड़ा सा मैप ऊपर का रशिया का ज़्यादा दिख रहा है यहाँ पे. ठीक है, ये पोलैंड है. ये देखिए यहाँ पे, पोलैंड इज द लास्ट बाउंड्री. पोलैंड एंड बेलारूस की बाउंड्री देखिए, इज लास्ट बाउंड्री जहां यूरोपियन यूनियन समाप्त होता है. ये देखिए, एंड बेलारूस, यू कैन सी इट हैज अ टैसिट सपोर्ट ऑफ व्लादिमीर पुतिन, दैट इज ऑफ रशिया. ठीक है, और इन शॉर्ट आप देख सकते हैं साफ साफ रशिया वर्सेज यूरोपियन यूनियन का खेल चल रहा है बेलारूस वर्सेज पोलैंड में. ये देखिए, एंड बेलारूस इज अ लैंडलॉक्ड कंट्री. लैंडलॉक्ड, ये देखिए यूरोप का मैप आप देख रहे हैं सामने. सबसे बड़ी बात है, बेलारूस ने एक नया न्यूज़ दिया है, एक नया न्यूज़ आज इसलिए आया. उसने कहा मैं यमेल गैस पाइपलाइन रोक दूंगा. आई विल कट द गैस पाइपलाइन, द यमल गैस पाइपलाइन. यमल इज अ ऑयल फील्ड एंड अ गैस फील्ड इन नॉर्दर्न रशिया. ये देखिए, इट कैन कम अप. यमल करके मैच करके आएगा. कंसिडर फॉलोइंग पेयर्स, यमल गैस, यमल फील्ड्स, रशिया इज द करेक्ट आंसर. इसे याद रखिएगा. ठीक है, और यहाँ से पाइपलाइन डाला गया था रशिया से. इट गोज टूवर्ड्स जर्मनी वाया बेलारूस एंड पोलैंड. एंड बेलारूस थ्रेटन्स टू कट गैस टू यूरोप. वो कह रहा है बंद कर दूंगा पाइपलाइन, सारा सब कुछ सैंक्शन निकल जाएगा यहीं पर. इन शॉर्ट, टेलीग्राम आईडी समन, प्लीज पुट इट आउट देयर. ठीक है, ये देखिए, रशियाज यमल यूरोप गैस पाइपलाइन ट्रांजिट थ्रू बेलारूस टू पोलैंड एंड दिस इज अ क्लासिकल एग्जाम्पल ऑफ this are retaliation by Belarus over the sanctions by being put by European Union. अब आप कहेंगे सर इस न्यूज को कहाँ लिंक करें? क्या ये न्यूज मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है? मेंस के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये न्यूज, फ्रैंकली टॉकिंग, बट प्रीलिम्स इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. ये देखिए, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. प्रीलिम्स में क्या है? यमल गैस पाइपलाइन फ्रॉम वेयर डज इट रन? ये देखिए, इट रन्स फ्रॉम रशिया. वेयर आर यमल फील्ड्स लोकेटेड? इन रशिया. सो प्रीलिम्स बी रेडी फॉर इट. बट बस इतना याद रखिए, 360 डिग्री अप्रोच में यमल पाइपलाइंस आ सकता है. अच्छा, चलिए आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स. ठीक है, और बेलारूस इज अ लैंडलॉक्ड कंट्री, इसे याद रखिए. तो आप बोलेगा सर क्या यूरोपियन यूनियन के ऊपर सवाल, अगर यूरोपियन यूनियन पे वर्ल्ड हिस्ट्री में क्वेश्चन आया? देखिए, वर्ल्ड हिस्ट्री में सवाल आ सकता है ईयू के चैलेंजेस के ऊपर, लेकिन
नहीं भी मींस नहीं चांसेस है आने के ज्यादा, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज, जाई देखिए यहाँ पे, जी जिनपिंग चाइनीज प्रेसिडेंट वॉन्ट्स ऑफ कोल्ड वॉर इन एशिया पैसिफिक। यू कैन सी द पर्सन फेस आउट हियर एंड ही सेइंग द रीजन कैन नॉट एंड शुड नॉट रिलैप्स इनटू द कन्फ्रंटेशन एंड डिवीजन ऑफ द कोल्ड वॉर एरा, जो पहले चलता था। बार बार जी जिनपिंग की तरफ से ये आया स्टेटमेंट कि एशिया पैसिफिक में कोल्ड वॉर का खतरा है, लेकिन द पर्सन फॉरगेट्स दैट द मोस्ट डेंजरस कंट्री फॉर कोल्ड वॉर इज चाइना ओनली आउट हियर। ये देखिए, तो ये चाइनीज प्रेसिडेंट जी जिनपिंग वॉर्न्ड ऑन थर्सडे अगेंस्ट लेटिंग टेंशन इन द एशिया पैसिफिक रीजन कॉज अ रिलैप्स इन टू अ कोल्ड वॉर मेंटेलिटी। कोल्ड वॉर हैज बिगन इनफैक्ट इन साउथ चाइना सी, इट हैज बिगन। ये देखिए, कोल्ड वॉर का मतलब ही होता है दैट द कंट्रीज आर नॉट ऑन वॉर फुटिंग, बट द कंट्रीज आर कन्फ्रंटिंग ईच अदर इन वेरियस एरियाज एंड देयर हैज बीन अ कन्फ्रंटेशन। नाउ व्हाई हैज जी जिनपिंग रिमार्क दिस, क्यों इसने ये कहा, ठीक है, इसने क्यों ये कह दिया, क्योंकि इसने कहा कि ए यूके यूएस ग्रुप बना है ना, ध्यान दीजिएगा, बहुत तेज मेमोरी पावर है इसकी। सो ए यूके यूएस ग्रुप हैज बीन फॉर्म्ड एंड दैट मीन्स दैट कोल्ड वॉर इज कमिंग बैक इन एशिया पैसिफिक। सो ऑन वन साइड चाइना लेड ग्रुप, ऑन द अदर साइड यूएस लेड ग्रुप, एंड दिस सिग्निफाइज दैट चाइना वर्सेस यूएस आर स्लोली रिलैप्सिंग इन टू अ कोल्ड वॉर एरा। ये देखिए, एंड हिज रिमार्क्स ऑन द साइडलाइंस ऑफ द एनुअल समिट ऑफ एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक फोरम केम वीक्स आफ्टर द यूएस ब्रिटेन एंड ऑस्ट्रेलिया अनाउंस अ न्यू सिक्योरिटी अलायंस। क्वाड तो था ही पहले से, अब नया सिक्योरिटी अलायंस, एंड दैट इज न्यूक्लियर सबमरीन्स बिल्डअप करने का सिक्योरिटी अलायंस। ये देखिए यहाँ पे, अब आप बोलेगा सर वेयर टू लिंक दिस न्यूज, दिस न्यूज कैन बी लिंक्ड इन वर्ल्ड हिस्ट्री इफ एनी क्वेश्चन कम्स ओवर कोल्ड वॉर टू। डू यू एग्री, कोल्ड वॉर टू हैज बिगन एंड अ क्वेश्चन माइट कम अप ओवर एग्जामिन द डिफरेंसेज बिटवीन द कोल्ड वॉर टू विद द कोल्ड वॉर वन, या एग्जामिन डू यू एग्री दैट द कोल्ड वॉर टू हैज बिगन, उसमें ये एग्जाम्पल जरूर पुट कीजिएगा, ठीक है। अब आप बोलेगा ठीक है सर, और एपेक क्या है सर, एपेक इज अ ग्रुप, एपेक मेंबर्स, ये देखिए एपेक इज अ ग्रुप, एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन। ये देखिए, इट्स अ इंटर गवर्नमेंटल ग्रुप, नाम क्या है, एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन। किस फील्ड में बना है, इकोनॉमिक फील्ड में। एशिया पैसिफिक का मतलब क्या है, एशियन कंट्रीज और जो पैसिफिक ओशन के आसपास की कंट्रीज है उनका ग्रुप है। 21 पैसिफिक रिम मेंबर इकोनॉमिक का ग्रुप है, पैसिफिक रिम मेंबर, पैसिफिक ओशन पे जिन जिन कंट्रीज का समुद्री तट है, द कंट्रीज हैविंग कोस्ट लाइन ऑन द पैसिफिक ओशन, 21 सच कंट्रीज हैव जॉइंड दिस एपेक। यू कैन सी इट हियर, एस्टैब्लिश्ड 1989, इंस्पायर्ड फ्रॉम द सक्सेस ऑफ आसियान। आई होप यू नो द मीनिंग ऑफ आसियान, फुल फॉर्म ऑफ आसियान, प्लीज पुट इट इन द चैट बॉक्स। मैंने आसियान हमेशा न्यूज में रहता है, ठीक है। हेडक्वार्टर्स सिंगापुर। द एपेक द एम इज फ्री ट्रेड इन द एशिया पैसिफिक रीजन। ये यू कैन सी इट। तो एपेक में यूएस भी मेंबर है एंड चाइना भी मेंबर है, एंड दिस इज वेयर द एपेक में ही शुरुआत होगी कोल्ड वॉर की या हॉट वॉर की, जब भी शुरू होगा तो, ठीक है। अब बोलेगा ओके सर गॉट इट, क्या सर सम आसियान मेंबर्स आर दे अ पार्ट ऑफ एपेक। यस, सम आसियान मेंबर्स दक्षिण पूर्वी एशिया के मेंबर्स एपेक के पार्ट हैं। आपका होमवर्क है, विच ऑफ द कंट्रीज आर कॉमन मेंबर्स ऑफ आसियान एंड एपेक, ये जरूर से रेडी कर लीजिएगा। एपेक और आसियान में कौन से कॉमन मेंबर्स हैं, रेडी कर लीजिएगा, ठीक है। आपको भी पता है आसियान में 10 कंट्रीज हैं, उसमें से कितने कंट्रीज, कितने देश एपेक में मेंबरशिप लिए हुए हैं, देख लीजिए। सो दिस वॉज इट, एंड इंडिया हैड ऑल्सो, इंडिया वॉज इंटरेस्टेड इन ज्वाइनिंग एपेक, बट चाइना वॉज द कंट्री विच स्टॉल्ड इंडियाज एंट्री इन टू एपेक। 5-6 years बैक में इंडिया एक्सप्रेस्ड इट्स इंटेंशन टू ज्वाइन एपेक, चाइना सेड दैट इंडिया डजेंट हैव अ कोस्ट अपॉन पैसिफिक ओशन, सो वाई शुड इट ज्वाइन एपेक। उसके 2 साल के बाद चाइना ने कहा आई वॉन्ट टू ज्वाइन इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन, IORA। तो यहाँ के देशों ने कहा तुम्हारा भी तो समुद्री तट नहीं है इंडियन ओशन पे, किस बात का तब ज्वाइन करना चाहते हो। सो अल्टीमेटली इट कम्स डाउन टू दैट चाइना हैज़ बीन ट्राइंग टू गवर्न द वर्ल्ड, गवर्न द रीजन विद इट्स ओन हेजेमोनिस्टिक पॉलिसीज,
एंड उसकी उसका जो हिपोक्रेसी, आप हिपोक्रेसी देख रहे हैं, दिस इज हिपोक्रेसी, इंडिया को ज्वाइन नहीं करने देंगे लेकिन खुद ज्वाइन करने आ जाए, दिस इज समथिंग विच इज नॉट गुड. ओके, इन ऑल देखिए यहाँ पे कुछ दिया हुआ न्यूज द हिंदू में, यहाँ पे इन ऑल एपेक मेंबर्स अकाउंट फॉर नियरली 3 बिलियन पीपल एंड अबाउट 60% ऑफ वर्ल्ड जीडीपी. वेरी इंपॉर्टेंट, ये देखिए 60% ऑफ वर्ल्ड जीडीपी अकाउंटेड बाई एपेक कंट्रीज, बहुत इंपॉर्टेंट. बट डीप टेंशन रन थ्रू आउट द अनलाइकली ग्रुप ऑफ 21 नेशन. डीप टेंशन रन करेगा इधर में जोसेफ बाइडेन का चेहरा बना दीजिए, ठीक है, एंड इधर में जी जिनपिंग का टेंशन ही टेंशन वहां, ठीक है, एंड साथ में रशिया भी है, सोच लीजिए सारे लड़ने वाले लोग एक जगह, ठीक है. तो ये देखिए यहाँ पे US, चाइना, ताइवान, रशिया, ऑस्ट्रेलिया, सोचिए इमेजिन कीजिए ऑल फाइव ऑफ देम ऑन अ सिंगल टेबल, एपेक बाहर लिखा हुआ है. गेटिंग द पॉइंट, मेनी ऑफ दीज कंट्रीज इन एशिया एंडेवर टू बैलेंस चाइनीज एंड US इन्फ्लुएंसेस. और सारे देश बाकी सोच रहे हैं क्या करें, कहाँ किधर जाएं, ये पांच देश सब के सब अलग ही तरीके से चल रहे हैं, किधर जाएं, ठीक है. चाइना क्लेम्स वास्ट पार्ट्स ऑफ साउथ चाइना सी एंड अदर एरियाज एंड हैज मूव्ड टू एस्टैब्लिश अ मिलिट्री प्रेजेंस बिल्डिंग आइलैंड्स इन सम डिस्प्यूटेड एरियाज. बिल्डिंग ऑफ आइलैंड्स, बिल्डिंग ऑफ आर्टिफिशियल आइलैंड्स, ये देखिए आर्टिफिशियल आइलैंड्स. तो आप बोलेगा सर ये मेंस में कहां लिंक होगा, कोल्ड वॉर में. यस, क्या सर इंडिया पे इसका असर पड़ेगा, इट माइट भी. अभी इंडिया पे असर क्या पड़ेगा हम देखने वाले हैं, अभी गवर्नेंस में वही आ रहा है, इंटरनल सिक्योरिटी में चार धाम रोड, यू आर गोइंग टू सी. बट यस, वर्ल्ड हिस्ट्री यू कैन लिंक दिस इन द कोल्ड वॉर एंड प्रीलिम्स बी रेडी. एपेक मेंबर कंट्रीज एंड 60% ऑफ वर्ल्ड जीडीपी, 3 बिलियन पीपल इन एपेक मेंबर्स, ये देखिए. चलिए आगे बढ़ जाए स्टूडेंट्स अगले न्यूज की तरफ. चाइना यूएस, चाइना ने नहीं पार्टिसिपेट किया ग्लासगो समिट में. आई होप ऑल ऑफ यू नो अबाउट दिस. The COP26, China didn't participate and it was being seen as a big, big failure of COP26. इतना कि जब आप फेल करने वाले होते हैं तो आप बहुत हंस हंस के बात करते हैं, आप पोट्रे करते हैं कि बहुत अच्छा सब चल रहा है, लेकिन अच्छा चल नहीं रहा होता है, ठीक है. मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ, मिस्टर बोरिस जॉनसन वॉज एक्सट्रीमली मीन्स शोइंग दैट ही इज हैप्पी एंड एवरीथिंग इज गोइंग करेक्टली. COP26 इन ग्लासगो इज अ बिग बिग सक्सेस, ही टोल्ड, ही कन्वेड. बट ही न्यू वन थिंग ही न्यू दैट रशिया एंड चाइना अगर पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, द वर्ल्ड्स बिगेस्ट एमिटर ऑफ कार्बन, अगर वो पार्टिसिपेट नहीं करें तो कैसा समिट, ठीक है, कैसा समिट, जब वर्ल्ड बिगेस्ट कंट्रीब्यूटर ऑफ कार्बन एमिशन नहीं पार्टिसिपेट करेगा. तो इसीलिए जब कोई ज़्यादा मुस्कुराए या मीन्स ऐसा करे तो आप समझ लीजिए कुछ गड़बड़ी चल रही है, और वही गड़बड़ी हुई है COP26 में. लेकिन COP26 का जैसे ही अंतिम दिन आया उसके बाद तुरंत एक नया डेवलपमेंट ही देखी, एंड दिस न्यू डेवलपमेंट इज लाइक अचानक से कैसे हो गया ये. चाइना एंड यूएस साइन अ पैक्ट टू इंक्रीज क्लाइमेट कोऑपरेशन. The two countries pledged to work together to accelerate the emission reduction and the other countries even didn't know about it. ये देखिए यहाँ पे. The world's top carbon polluters China and the United States of America agreed on Wednesday to increase their cooperation and speed up action to rein in climate damaging emissions. ये देखिए. In back-to-back news conferences at UN climate talks in Glasgow, Chinese climate envoy and US counterpart John Kerry said the two countries would work together to accelerate the emission reduction required to meet the goals of 2015 Paris Agreement on climate change. China also agreed for the first time to crack down on methane emissions, following the lead of Biden administration efforts to curb the potent greenhouse gas that is methane. Now this signifies Beijing and Washington agreed to share tech to reduce emissions. अब या तो ये ऐसे झूठा agreement है, ठीक है, fake agreement है, या No one knows what these two countries are going to do the next instant, the next moment. होता है ना कभी कभी that no one knows, even they don't know कि कैसे क्या sign होने वाला है. And China और US का यही दिखा है climate change summit में आकर participate करके data देखकर तब agreement sign करने से बात बनती है. यहाँ अचानक से आए, sign किया और चल दिया वहाँ से. So let's see whether this brings in some positivity. But still एक शक तो है, क्या ये formality के लिए चाइना ने किया है, ठीक है, एक शक तो है. इज दिस ओनली अ फॉर्मेलिटी बीइंग पुट अप बाय चाइना, सो लेट्स सी इन फ्यूचर. टाइम विल ओनली कन्वे व्हाट इज गोइंग टू हैपन.
इन कार्बन एमिशंस एंड चाइना यूएस का रोल क्या रहेगा. मीनवाइल द वर्ल्ड इज अप्रोचिंग अ स्टेज जहां से इम्पॉसिबल हो जाएगा रिटर्न करना बैक रिगार्डिंग कार्बन एमिशंस. तो अब इस न्यूज को कहां लिंक कीजिए, क्लाइमेट कोऑपरेशन में यू कैन लिंक इट दैट इट्स अ गुड न्यूज, इट्स अ प्रॉस्पेक्ट ऑफ क्लाइमेट कोऑपरेशन. इस संभावना है कि कार्बन एमिशंस कम हो जाएंगे, वर्ल्ड बच जाएगा और बाकी चीजें ठीक है. नेक्स्ट स्टूडेंट्स, एंड कल एक न्यूज और आया था, शायद आपने देखा होगा, इंटरनेशनल सोलार अलायंस एक 101 मेंबर बना यूएसए एंड इट सिग्निफाइड चाइना इज ऑल्सो इंटरेस्टेड टू जॉइन द इंटरनेशनल सोलार अलायंस द इंडिया लेड ग्रुप. यस ठीक है. सो दिस वॉज इट फॉर टूडे. ये देखिए इन इंटरनेशनल रिलेशन, बेलारूस पोलैंड वॉर ए एपेक फोरम एंड चाइना यूएस क्लाइमेट कोऑपरेशन. चलिए आगे बढ़ जाए स्टूडेंट्स, लेट शिफ्ट टू द नेक्स्ट टॉपिक. आते हैं गवर्नेंस के ऊपर. मैंने बताया था गवर्नेंस में हम लोग इसी पर शिफ्ट करने वाले हैं. ये देखिए सुप्रीम कोर्ट में एक केस गया था, ये देखिए सेंटर ने केस डाला था एंड सेंटर ने कहा था दैट रोड्स वाइडन करने का ऑर्डर पास कीजिए जो आपने रोक लगा दी सुप्रीम कोर्ट में. यस द आर्म्ड फोर्सेस व्हाई द रोड शुड बी वाइडन, व्हाट डिड द सेंटर अप्लाई फॉर, यू कैन सी इट हियर. The hearing was, there was hearing going on in the court case. The hearing was based on application filed by center to modify the court's September 8, 2020 order. September 8, 2020 को क्या Supreme Court ने कोई order दिया था? Yes, that Char Dham Highway project should be 5.5 meter in width in compliance with a 2018 circular. 2018 का circular था, उसमें 5.5 meter width के ऊपर नहीं रहना चाहिए Char Dham Highway project का width. ये देखिए. Now, what is this Char Dham Highway project? You can see it here. ये Indian Express में detail आया हुआ है. You can see it here. ये देखिए. And why is this debate going on? This is the proposed Char Dham Highway. This image has been taken from Times of India and the Down to Earth magazine. You can see it here. ये देखिए. This Char Dham, you can see the four pilgrimage sites: Gangotri, Yamunotri, Kedarnath, and Badrinath. एंड द मेजर जंक्शंस देखिए कैसे ये याद कैसे ये रोड बनेगा यहाँ पे. ये पूरा उत्तराखंड का स्टेट है, आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स. एंड इज दिस हैविंग अ माउंटेनियस टेरेन. यस स्टूडेंट्स, टेल मी ये माउंटेनियस टेरेन किसका है. आर देयर हिमाद्री माउंटेन्स इन दिस, आर देयर हिमाचल माउंटेन्स इन दिस, टेल मी. एंड आर देयर शिवालिक माउंटेन्स इन दिस, टेल मी स्टूडेंट्स. ये देखिए हिमाद्री, ये हिमाचल, ये शिवालिक, से देखिए. एंड यहीं पे स्टूडेंट्स इस जगह पे ये चार धाम हाईवे बनने की बात हो रही है. सवाल ये है कि सुप्रीम कोर्ट व्हाई डिड इट से दैट 5.5 मीटर शुड बी द मैक्सिमम विड्थ. ये देखिए 5.5 मीटर शुड बी द मैक्सिमम विड्थ. द टॉक इज ऑफ डिफेंस वर्सेस एनवायरनमेंट. ये देखिए डिफेंस वर्सेस एनवायरनमेंट. सुप्रीम कोर्ट ने कहा था 2020 के ऑर्डर में, लेट मी टेल यू, सुप्रीम कोर्ट हैड सेड इन 2020 ऑर्डर दैट the width, if it is increased more than this, it is going to impact the stability of the mountainous roads. Stability of the mountains? Yes, ye dekhi. Stability of the mountains will be impacted. And there will be increased cases of landslides. Increased cases of landslides? Ye dekhi. Theek hai. ये डाउन टू अर्थ मैगजीन का है ना, तो उन लोगों ने जो सर्वे किया उसके स्टॉप ओवर्स हैं. ठीक है, तो इंक्रीज केसेस ऑफ लैंडस्लाइड्स हो जाएंगे यार. यस सुप्रीम कोर्ट ने कहा बहुत डेंजर हो जाएगा. एंड आर लैंडस्लाइड्स बिकमिंग अ कॉमन अकरेंस अक्रॉस द कंट्री, टेल मी स्टूडेंट्स, टेल मी. हिमाचल प्रदेश अभी इस साल लैंडस्लाइड आया है, केरल में हर साल आ रहा है तीन चार साल से, महाराष्ट्र में इस साल लैंडस्लाइड आया है, उत्तराखंड में लैंडस्लाइड आया एंड इन फरवरी इट वाज अ ग्लेशियल बर्स्ट लेक. सो आउट हियर द क्वेश्चन कम्स अप दैट इज द चारधाम हाईवे गोइंग टू इंपैक्ट द एनवायरनमेंट इन अ नेगेटिव वे. यस बट सेंटर ने एप्लीकेशन क्या दिया, सेंटर ने एप्लीकेशन दिया कि अगर ऐसा ही रहेगा तो हमारा डिफेंस नहीं हो पाएगा. वी नीड अ वाइडन रोड टू कैरी ब्रह्मोस मिसाइल टू द लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल. ये देखिए ब्रह्मोस नीड्स टू बी टेकन टू एलएसई, नीड वाइड रोड्स गवर्नमेंट सेज इन द कोर्ट. इट्स ऑल अबाउट गवर्नमेंट इज सेइंग डिफेंस इज मोर इंपॉर्टेंट.
एंड सुप्रीम कोर्ट में कहा जा रहा डिफेंस वर्सेस एनवायरनमेंट डिबेट को आप ही टैकल कीजिए। ये देखिए स्टूडेंट्स, मीनवाइल लेट मी टेल यू स्टूडेंट्स, एक नया न्यूज क्रॉप अप किया है, मैंने अटैच किया कि नहीं, नहीं मैंने अटैच नहीं किया, एक नया न्यूज क्रॉप अप किया है, ठीक है। एंड द न्यूज इज दैट चाइना हैज बिल्ड अप अ विलेज ऑन द इन द डिस इन द इन द सो कॉल्ड इट सेज अ डिस्प्यूटेड टेरिटरी, नो इट्स इंडियन टेरिटरी, और इंडियन टेरिटरी की तरफ बार बार ट्रांसग्रेशन चाइना की तरफ से अरुणाचल प्रदेश में चल रहा है, उसने बॉर्डर पे विलेज भी बना दिया, एंड इट इज अ डेंजरस सिग्नल फ्रॉम चाइना आउट हियर। एंड दिस ऑलरेडी मैं बता दूं, दिस उसमें भी थोड़ा सा इशू हो गया, दैट द चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ ही कन्वेड दैट नथिंग हैज हैपेंड लाइक दिस बट द मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स एक्सेप्टेड इट। एंड चाइना की चाइना जिस हिसाब से काम कर रहा है उस साइड बॉर्डर के उस साइड, उसकी इंटेंशंस नहीं सही लग रहे हैं। इसके पीछे रीजन क्या, अचानक से चाइना में तेजी क्यों आ गई है तिब्बतन साइड में, व्हाई इज चाइना सो मच एग्रेसिव, हैज टर्न एग्रेसिव इन द लास्ट 3-4 years, हैव यू सीन चाइना टर्न मोर एग्रेसिव फ्रॉम 2016? यस, टेल मी स्टूडेंट्स, द मोमेंट डोनाल्ड ट्रंप कम्स अप एंड बिकम्स द यूएस प्रेसिडेंट, and Mr. Donald Trump goes on to say that Pakistan is the biggest evil in South Asia, and Mr. Donald Trump says that China has become the biggest enemy of US, uske statements ke baad se China ka ye aggression dikhna shuru hota hai Asia mein. Yes, and this signifies one thing, that yes, it might be that 2016 the concept of quad came up from the first time from the US side. पहली बार क्वाड का कॉन्सेप्ट 2016 में दिया गया था यूएस की तरफ से, ध्यान दीजिएगा, जापान ने पहले दिया था कॉन्सेप्ट 2007 में, नो वन टुक इट सीरियसली, बट व्हेन द मोमेंट द डोनाल्ड मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप सेज अबाउट क्वाड, उसके बाद सीरियस हो गया सब कुछ, ये मामला यहां पे मुद्दा, और यही उसका सबसे बड़ा असर झेलना पड़ रहा है इंडिया को, दैट्स इट। Even you saw last year what happened when even India and China means Ladakh में जो transgression किया था China ने, उसके बाद से India China जब बातचीत कर रहे थे उसमें मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप came up and said that I want to intervene in this border issue. India said अरे नमस्कार, आप क्यों intervene कर रहे हो, you remain on the sidelines, this is our bilateral talks, don't come up every time out here, कोई बुला नहीं रहा है, कोई इन्विटेशन कार्ड नहीं दे रहा है आपको यहाँ पे आने के लिए टॉक्स के बीच में आप मीडिएट करें, नो वी डोंट वांट मीडिएशन फ्रॉम यू, वी डोंट वांट मीडिएशन फ्रॉम एनी थर्ड पार्टी, वी हैव अ बायलैटरल टॉक्स आउट हियर, हमें मैटर सुलझाने दो, लेकिन बात बिगड़ चुकी थी तब तक, यूएस की ये स्टेटमेंट ध्यान दीजिएगा, यूएस एग्जीक्यूटिव इज द मोस्ट पावरफुल एग्जीक्यूटिव ऑफ द वर्ल्ड, and when such an executive goes on to convey such statements, such irresponsible statements, it shows that baki log serious le na le, China serious lega, that's it. So out here you see this, that jo China ka bhi project chal raha hai from Urumqi is in Xinjiang belt till Tibetan Chubi Valley, उस जगह तक उसने पूरा एयर स्ट्रिप्स रोड रेलवे बनाकर खंगाल दिया है तिब्बतन पोर्शन को, एंड दिस इज क्वाइट सीरियस, दिस इज व्हाई इंटरनेशनल रिलेशंस इज अ वेरी डेलिकेट इशू, बात करने से के पहले, बोलने के पहले दो बार सोचना जरूरी होता है, नहीं तो परेशानी क्रिएट हो जाती है। इफ अ कंट्री लाइक चाइना टेक्स इट सीरियसली देन द It brings up a new set of tensions. Yes, sir. क्या जरूरत है, शांति से बैठे हुए थे, अचानक से टेंशन शुरू हो गया यहाँ पे। You can see it here. There's a Chinese build-up in the Tibetan region. Like anything, Tibetan region में इतनी तेज developments कभी नहीं देखी गई हैं। Today we are facing a situation that the country has to be defended. All three wings of the armed forces have to be combined. क्या theater command की बात कर रहा है center? Tell me students. Theater command ये देखिए। And in such a scenario, we need to bring in the BrahMos missile on the border, a supersonic cruise missile on the border. For that, we need widened roads. Ye dekhi.
तो अंत में स्टूडेंट्स सवाल बोलेगा सर क्या क्या सही है सर, कौन सही है सर इसमें स्टूडेंट्स? इट्स अ डिफेंस वर्सेस एनवायरनमेंट डिबेट। डिफेंस यस वी एग्री दैट ठीक है चार धाम रोड बन सकता है अच्छे से, डिफेंस इंडिया का स्ट्रेंथन हो जाएगा, लेकिन क्या ओनली इसी से स्ट्रेंथन होगा? इफ यू हैव टू स्ट्रेंथन क्या हमें ग्लोबल फोरम्स पे अपने आप को सही से पोर्ट्रे करना पड़ेगा? क्या हमें अपनी फॉरेन पॉलिसी ऐसी मेंटेन करेगी करनी पड़ेगी जिसमें स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी दिखे? क्या हमें ये एंश्योर करना पड़ेगा स्टूडेंट्स कि हम किसी कैंप में नहीं जा रहे हैं ये भी दिखे कंट्रीज को? टेल मी इन द चैट बॉक्स। इट्स नॉट ओनली अ डिफेंस, डिफेंस इज द डिबेट आउट हियर, डिफेंस शुड बी अ कंप्लीट इंटीग्रेटेड रिस्पॉन्स एट द ग्लोबल फोरम्स ऑल्सो। इट्स नॉट ओनली दैट रोड बनाने में डिफेंस देखे और जब ग्लोबल फोरम्स पे हम जाएं बात करने तो हम किसी कैंप के साथ अलाइन हो जाए? नेवर। बिकॉज अलाइनमेंट विद द एनी ऑफ दीज कैंप्स इज गोइंग टू इम्पैक्ट नेगेटिवली अस ओनली, वी आर डेवलपिंग कंट्री। आर यू गेटिंग द पॉइंट स्टूडेंट्स? टेल मी। इफ अगर डिफेंस की बात चल रही है तो टेक इट एट ऑल लेवल्स, नॉट ओनली एट द रोड लेवल, क्योंकि हमें चाइना को आइसोलेट भी करना पड़ेगा तरीके से, और वो आइसोलेशन केवल एक देश के साथ अलाइन होने से नहीं आने वाला है। तो दिस द प्रोजेक्ट एंड द डिसएग्रीमेंट्स, डिफेंस वर्सेस एनवायरमेंट डिबेट, यस डिफेंस विल ऑलवेज विन इन दिस, एग्रीड एक्सेप्टेड इट शुड बी, यहां पर डिफेंस शुड विन, बट If defense is the concept out here, then at the global forums also, the defense of the country should be the priority out there. And we should have a balanced approach at the global forums towards any of the camps. None of the superpowers are with us. Do you agree? Tell me in the chat box. कोई एक देश लिख के बता दीजिए superpower में जो हमारे साथ आज खड़ा हो जाए, कोई एक बता दीजिए। आप US की बात कर रहे हैं, आप खड़ा होकर US दिखा दे, आज कोई नहीं खड़ा होगा, मैं बता दूं आपको। एक प्रेसिडेंट बदलता है वहां पे और पूरा का पूरा अप्रोच बदल जाता है देश के प्रति, ये देखिए। सो एग्रीड आउट हियर, बट इसके अलावा एयर स्ट्रिप्स बनाने जरूरी पड़ेंगे, यस yes. लेकिन क्या इस बैलेंसिंग जो डिफेंस वर्सेस एनवायरनमेंट डिबेट है, डोंट यू थिंक प्रॉपर स्टडीज कैन बी टर्न टू मिनिमाइज? देखिए यहां पे भी जब रोड बन रहा है, प्रॉपर स्टडीज कैन बी डन, प्रॉपर इंजीनियरिंग सॉल्यूशंस कैन बी ब्रॉट अप, प्रॉपर टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशंस कैन बी ब्रॉट अप, प्रॉपर ऑल्टरनेटिव अप्रोचेस शुड बी टेकन अप, यस। ये देखिए इस डिबेट में ऐसा नहीं है कि ऐसे ही सीधे मौका दे दिया जाए, नो, एनवायरमेंट के प्रति भी डिफेंस हमें करना पड़ेगा, एनवायरमेंट के लिए डिफेंस करना पड़ेगा। और ऐसी जगह पे स्टूडेंट्स वी मस्ट हैव फाइव थिंग्स, हैव अ लुक, वी मस्ट हैव टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशंस, डू यू एग्री? पुराने सॉल्यूशन से रोड नहीं बनने वाला हिमालय बेल्ट में, मैं बता दूं आपको, ये देखें। वी मस्ट लुक फॉर ऑल्टरनेटिव कोर्सेज ऑल्सो, ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशंस, ये देखिए। क्या और कोई अप्रोच है, क्या और कोई रास्ता है? नहीं है तो ठीक है, ये अगर है तो वाई नॉट ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशन, ठीक है। वी मस्ट हैव टू लुक इनटू इट बिकॉज उत्तराखंड इज ऑन द ब्रिंक ऑफ अ डिजास्टर, यस। ये देखिए एंड साथ में अगर हमें डिफेंस तेज करना है तो S-400 मिसाइल डिफेंस सिस्टम तेजी से लाना पड़ेगा हमें LAC पर, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर। सो टेक सॉल्यूशन वी नीड ऑल्टरनेटिव सॉल्यूशन या ऑल्टरनेटिव अप्रोच, यस। ये देखिए एंड वी नीड टू मिनिमाइज, ध्यान दीजिए स्टूडेंट्स, एक कंसेप्ट होता है मिनिमाइजिंग द डैमेज को मिनिमाइज करना। ये देखिए ठीक है डैमेज होगा लेकिन मिनिमाइज करने का अप्रोच, ये नहीं कि ध्यान दीजिए ये नहीं कि डिफेंस के लिए डैमेज कर दिया जाए, नो नॉट एट ऑल। दिस इज द प्लैनेट अर्थ और उस पर हमारी भारत माता। डैमेज डिफेंस के नाम पर कोई प्राइवेट कंपनी आकर रोड बनाए और वो डैमेज कर दे, नो नॉट एट ऑल एक्सेप्टेबल, डैमेज शुड बी मिनिमाइज्ड, यस। ये देखिए जस्ट अ मिनट, में दिक्कत आ गई है, एग्री कर रहे हैं स्टूडेंट्स? ये देखिए एग्री कर रहे हैं, वी नीड टेक सॉल्यूशंस टू बिल्ड अपॉन द रोड्स, ये देखिए वी नीड ऑल्टरनेटिव अप्रोचेस,
वी नीड डैमेज मिनिमाइजेशन, ये देखिए एग्री कर रहे हैं कि नहीं बताइए मुझे। और मुझे लगता है कि प्राइवेट सेक्टर को, प्राइवेट कंपनी अगर यहाँ पे इन्वॉल्व है अगर साथ में, तो उसे स्पेसिफिकली डैमेज मिनिमाइजेशन के लिए उसको हर समय थोड़ा डेटा के साथ में, स्टडीज़ के साथ में, स्टडी शुड बी कैरिड आउट इन द रीजन, और उसके बाद वो रोड बनाए वहाँ पे, ये देखिए एग्री कर रहे हैं टर्न। अगर डैमेज कंट्रोल हो ही जाएगा तो क्या दिक्कत है। वी नीड अ स्पीड एंड अप रोड फॉर ब्रह्मोस ट्रांसपोर्ट बट वी नीड स्टेबल रोड्स ऑल्सो। टेल मी वन थिंग, जब रोड ही वाइट हो गया और कल को रोड ही ध्वस्त हो गया, कल को अगर बारिश आई और रोड ध्वस्त हो गया, बॉर्डर के लिए रोड कट गया, तब क्या कोई फायदा है मुझे बता दीजिए इस रोड का, क्या कोई फायदा है उस रोड का जब रोड ही कट जाएगा, जैसा 2014 में हुआ था। आई होप यू एग्री 2014 what happened in the Uttarakhand disaster, you know the roads were washed away. If this is happening, then so there should be a damage minimization, and that can only be done by proper studies. Just leaving it in for the future is not going to yield at all. Road jab agar road dhwast hoga, sabse zyada asar defense pe hi padega jiske liye road banaya ja raha hai. So we should go for sustainable road management. Do you agree? Tell me, sustainable road management. Ye dekhiye रोड्स बनाए गए हैं, पता है कहाँ पे? अर्जेंटीना चिली बॉर्डर पे। अब देखिए रेलवेज बनाए गए हैं अलास्का में, बट दे आर सस्टेनेबल ट्रांसपोर्टेशन मोड्स। सस्टेनेबल रोड मैनेजमेंट शुड बी द की आउट हियर। डू यू एग्री? ये देखिए सो वी नीड वाइडर रोड्स, क्विकर डिफेंस डिप्लॉयमेंट्स एंड क्विकर सप्लाईज, बट वी नीड डैमेज कंट्रोल एज वेल, बिकॉज अ सिंगल डैमेज माइट इंपैक्ट द डिफेंस ऑफ द कंट्री। यस, गेटिंग द पॉइंट। कल को मैं बता दूं हैवी फ्लड्स आएंगे स्टूडेंट्स, फ्लड्स विल ब्रिंग इन लैंडस्लाइड्स एंड लैंडस्लिप्स एज इट हैज बिकम कॉमन, एंड एज पर आईपीसीसी रिपोर्ट इंडिया इज गोइंग टू फेस द मींस ब्रंट ऑफ दीज डिजास्टर्स द साउथ एशियन बेल्ट। तो हमें थोड़ा डैमेज कंट्रोल यहाँ पे एंड डिजास्टर मैनेजमेंट का अप्रोच यहाँ पहले से लाना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे व्हाइल डिसाइडिंग द विड्थ फॉर द माउंटेन हाईवेज डज नॉट वॉरंट does not they लिखा हुआ है why deciding the width for the mountain highways does not warrant a defense versus environment debate and how destabilizing the hills undermines concerns and the very idea of a reliable all weather road। वही तो लिखा हुआ है, एक बार हिल डिस्टेबलाइज हुआ तो वही ऑल वेदर रोड जो आप बना रहे हैं 5 मीटर से ऊपर का, वही ध्वस्त हो जाएगा पहले। So this is it students, the debate will go on in the coming days। इस पे editorial आएंगे, editorial का session देखिएगा, we'll see it out there। पहले it was development versus environment debate, तो sustainable development का approach आया। Now it's defense versus environment debate, तो अब sustainable defense management का concept आएगा अब जाकर। तो ये है topic यहाँ पे, ठीक है। तो ये कहाँ पे link करना, ये पूरा topic, ये तो अलग से सवाल आ सकता है student। Yes, internal security में, it's a talk of internal security, that's it। इंटरनल सिक्योरिटी एंड गवर्नेंस, दिस कैन कम अप, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, ये मेंस का एक पूरा कंसेप्ट है। और चार धाम रोड क्या है देखिए, यहाँ बना हुआ देख लीजिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, अगला टॉपिक ये देखिए यहाँ पे वर्ल्ड हिस्ट्री का। साउथ अफ्रीका लास्ट एपर्थीड प्रेसिडेंट डी क्लर्क डाइज, ही शेयर द नोबल पीस प्राइज इन 1993 विद नेल्सन मंडेला। F.W. de Klerk, South Africa's last white president who freed anti-apartheid icon Nelson Mandela from jail, died on Thursday, aged 85. You can link this news in any concept of racial discrimination being asked in world history. Racial discrimination, was this very common in the world history? Tell me students, ye bataiye. Racial discrimination, was this a very common occurrence in the world history? Yes. क्या अभी जर्मनी ने माफी मांगा नामीबिया के ट्राइबल से? क्या युगांडा के ट्राइबल से माफी मांगा फ्रांस ने? यस, ये देखिए। सो आउट हियर रेशियल डिस्क्रिमिनेशन आउट हियर स्टूडेंट्स इज अ दिस इट वाज वेरी कॉमन एंड इट वाज एम्बेडेड इन द पॉलिसी ऑफ साउथ अफ्रीका। एपर्थीट पॉलिसी कहते हैं इसको, ये देखिए, व्हाइट्स वर्सेस ब्लैक्स। और इतना ज्यादा मैसिव इसमें था कि सोचिए ये अफ्रीका नेशनल कांग्रेस सेटअप करना पड़ा नेल्सन मंडेला को,
फाइट करना पड़ा एक तरह से, उनके लिए वॉर था ये फाइट करना। और बाद में साउथ अफ्रीका को उन्होंने इंडिपेंडेंट किया एपार्थाइड पॉलिसी से, ये देखिए। और उसके बाद आपने देखा वो साउथ अफ्रीका को हर जगह से बैन लगाया गया था, उसने वर्ल्ड कप क्रिकेट में भी इट एंटर्ड इन 1992 आफ्टर इट रिमूव्ड द एपार्थाइड पॉलिसी, उसके ऊपर से बैन हटाया गया सारे जगह पे पार्टिसिपेट करने से। प्लीज लिंक दिस न्यूज़ इन रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, प्लीज लिंक दिस न्यूज़ इन एनीथिंग आस्क इन वर्ल्ड हिस्ट्री रिगार्डिंग एपार्थाइड, प्लीज लिंक दिस न्यूज़ इन एनी क्वेश्चन अबाउट कोलोनाइजेशन। यस, जरूर से कोलोनाइजेशन का ही एक कंसीक्वेंस था रेशियल डिस्क्रिमिनेशन। ना सफ़ेद लोग गए रहते, मीन्स वाइट्स ना गए रहते यूरोप से बाहर, ना उन्होंने ये शुरू किया रहता। ये देखिए, इवन टुल्सा मैसेकर इन ओक्लाहामा इन यूएसए, टुल्सा मैसेकर पे न्यूज़ आया था जस्ट 4 मंथ्स बैक, आप देखिएगा टुल्सा मैसेकर, ठीक है स्टूडेंट, क्लियर स्टूडेंट्स, टेल मी। चलिए आगे बढ़ जाए स्टूडेंट्स, अगला टॉपिक ये देखिए, एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी। नीलगिरी तार नंबर्स आर स्टेबल, ये देखिए नीलगिरी तार, नीलगिरी तार इज अ वाइल्ड गोट फाउंड इन नीलगिरी, एंड सर्वे किया वर्ल्ड वाइड फंड फॉर नेचर ने यहाँ पे, और उसने कहा स्टेबल हो गए हैं नंबर्स इसके। नीलगिरी तार ये देखिए, ये इस गोट को देखिए यहाँ पे, नीलगिरी तार इट्स अ वाइल्ड गोट ऑफ नीलगिरीज, ये देखिए। और नीलगिरी तार कैन बी फाउंड ओनली इन इंडिया, इट्स एंडेमिक टू इंडिया, नाम ही नीलगिरी है, ठीक है। इट इनहैबिट्स द ओपन ग्रासलैंड्स, माउंटेनियस ग्रासलैंड्स ऑफ साउथ वेस्टर्न घाट, से देखिए वेस्टर्न घाट सह्याद्रीज का दक्षिणी पोर्शन, ठीक है। और ये पाया जाता है एलिवेशंस पे, ये गोट, ये देखिए एलिवेशंस पे, यानी कि थोड़ा ऊंचाइयों पे, 1200 मीटर ऊंचाई पर, ये देखिए। यहाँ पे क्या कोई स्पेसिफिक फॉरेस्ट है स्टूडेंट्स? यस, यहाँ के फॉरेस्ट का नाम है शोला ग्रासलैंड्स, हैव यू हर्ड ऑफ इट, टेल मी स्टूडेंट्स, शोला ग्रासलैंड्स, आई हैव टॉट दिस इन द अनअकैडमी स्पेशल क्लासेस। शोला ग्रासलैंड्स आर द लोकल नेम फॉर पैचेस ऑफ स्टंटेड ट्रॉपिकल माउंटेन फॉरेस्ट, ये देखिए, फाउंड इन साउथ वेस्टर्न घाट्स इन नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व, केरल, कर्नाटक एंड तमिलनाडु, ये देखिए शोला ग्रासलैंड्स। क्या आपने पढ़ा इसके बारे में? टेल मी, स्टंटेड का मतलब होता है छोटे छोटे पेड़, ये देखिए, देख रहे हैं छोटे छोटे पेड़, देख रहे हैं एवरग्रीन है लेकिन छोटे छोटे पेड़ हैं, देखिए यहीं पे बीच बीच में नीलगिरी तार रहता है इस जगह पे, देखिए। क्लियर स्टूडेंट्स, और इसके नंबर्स स्टेबल हो रहे हैं, तो ये देखिए। एंड ये एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट में भी है, केरल में भी है, ठीक है। एंड शोला ग्रासलैंड्स आर वेरी फेमस, यूपीएससी का फेवरेट टॉपिक, ये देखिए। एंड नीलगिरी तार इज एंडेंजर्ड ऑन द आईयूसीएन स्टेटस, ये देखिए एंडेंजर्ड स्टेटस है, एंड नंबर्स रिड्यूस हो गई है बिकॉज ऑफ हंटिंग एंड पोचिंग, बस इतना काफी है यहाँ, ठीक है। क्लियर स्टूडेंट्स, नीलगिरी तार के बारे में इतना बस पढ़ लीजिएगा। शोला ग्रासलैंड्स आर मोर इंपॉर्टेंट फॉर प्रीलिम्स, इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट का जो भी न्यूज है ना, जो मैं पढ़ा रहा हूँ यहाँ पे, ये सब प्रीलिम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाए स्टूडेंट्स। अर्थ फर्स्ट लैंड मास एमर्ज्ड इन सिंहभूम स्टडी हैज कन्वेड, पब्लिका व्हाट इज सर दिस न्यूज कमिंग अप। क्या मैंने आपको ज्योग्राफी, फिजिकल ज्योग्राफी के सेशंस पढ़ाए हैं स्पेशल क्लासेस में? टेल मी स्टूडेंट्स, यस यस, इट्स डेली, द क्लासेस आर डेली, ठीक है। फिजिकल ज्योग्राफी में डिड आई टॉक अबाउट द मेंटल कन्वेक्शन सेल्स? टेल मी स्टूडेंट्स, मेंटल कन्वेक्शन सेल्स, डिड आई टॉक अबाउट कि अर्थ का सेंटर बहुत हीटेड है? टेल मी स्टूडेंट्स, अर्थ का सेंटर बहुत हीटेड है, ठीक है। ये देखिए थोड़ा सा अर्थ का शेप गड़बड़ हो गया, लेकिन कोई बात नहीं, ठीक है। अर्थ का जो कोर है, इट्स एक्सेसिव हीटेड अप, ये देखिए एक्सेसिव हीटेड अप, यस। क्यों ज़्यादा है वहाँ पे हीट, टेम्परेचर्स क्यों हाई है? बिकॉज ऑफ रेडियो एक्टिव मटेरियल्स इनसाइड, रेडियो एक्टिव मटेरियल्स, यस। सेकेंड बिकॉज ऑफ फ्रिक्शन, यस। एंड थर्ड बिकॉज ऑफ एक्सेसिव प्रेशर, प्रेशर ऑफ द ओवरलाइंग दिस मेंटल एंड क्रस्ट, ये देखिए क्या कोर के ऊपर ज़्यादा टेम्परेचर्स है? यस। एंड क्या सरफेस पे आप आराम से, यहाँ पे यूपीएससी का टॉपिक पढ़ रहे हैं आप करंट अफेयर्स में, टेल मी, ये देखिए, और मैं पढ़ा रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। आप पढ़ रहे हैं क्रस्ट के ऊपर बैठकर आराम से, क्रस्ट के ऊपर आपका घर है, और घर के अंदर बैठकर लैपटॉप ओपन करके, मोबाइल ओपन करके, कॉपी ओपन करके आप नोट डाउन कर रहे हैं। अब बोलेगा ओके सर, गॉट इट, तो सर आप बताना क्या चाह रहे हैं? अब बताइए
तो क्या सरफेस पे इज द क्रस्ट अ बिग इंसुलेटर? यस, ये तो प्रूवन है, इंसुलेटर है। क्रस्ट में क्या मटेरियल्स हैं आपको भी पता है, कोर में क्या मटेरियल्स हैं आपको भी पता है। बट यस वी नो वन थिंग, हीट फ्लोज फ्रॉम अ बॉडी ऑन हाई टेम्परेचर टू अ बॉडी ऑन लो टेम्परेचर, डू यू एग्री? एंड हीट का फ्लो कहाँ से रहेगा? कोर टूवर्ड्स द क्रस्ट रहेगा कि नहीं, बताइए मुझे। वाई आर वेरियस मोड्स, कौन से मोड्स? कंडक्शन, कन्वेक्शन एंड रेडिएशन, डू यू एग्री? एग्री कर रहे हैं? वेरियस मोड्स, अलग अलग हीट ट्रांसपोर्ट के अलग अलग मोड्स हैं। तो कन्वेक्शन कब होगा, कंडक्शन कब होगा? कंडक्शन मीन्स जब सॉलिड्स में ट्रांसपोर्ट होता है, हीट का ट्रांसफर होता है। कन्वेक्शन कब होगा? जब लिक्विड्स में होगा, डू यू एग्री? क्लियर? तो लिक्विड्स में होगा, तो क्या हमारा जो क्रस्ट है उसके नीचे का जो पोर्शन है, अपर मेंटल, इज इट अ प्लास्टिक स्टेट? टेल मी, ये अपर मेंटल क्या उसमें प्लास्टिक स्टेट में है? प्लास्टिक मीन्स थोड़ा लिक्विड है, भारी लिक्विड है, ये देखिए प्लास्टिक स्टेट। एंड यही प्लास्टिक स्टेट जब गर्म हो जाता है तो क्या ये बाहर आता है? ये देखिए वोल्केनोस से बाहर, ये देखिए, यस, इसी को तो कहते हैं, ध्यान दीजिएगा, दिस इज लाइक दिस, दिस इज द क्रस्ट, ठीक है, आप इस वोल्केनो पे यहाँ पे, ठीक है, एंड इट इज कमिंग लाइक दिस फ्रॉम इनसाइड, दिस इज व्हाट इज टर्म्ड एज अ मेंटल कन्वेक्शन सेल इनसाइड द मेंटल, ये देखिए। एग्रीड? अब ये मेंटल कन्वेक्शन सेल कब से है? जब से पृथ्वी पे कोर पे ज्यादा हीट है। Is the core getting cooled gradually? Yes. So, is this mantle convection cell since the ancient times? Very ancient. जब से पृथ्वी बनी है तब से। तो क्या यही, ध्यान दीजिएगा, तो सबसे पहले पृथ्वी के ऊपर क्या बने थे? Oceans. और oceans के ऊपर क्या continents का गठन हुआ? Tell me. Did the continents form over the oceans? आपने देखा होगा, आप भी एक continent पे रहते हैं, तो कंटिनेंट्स में, कंटिनेंट्स कैसे बने होंगे? क्या यही जो मेंटल कन्वेक्शन सेल है, क्या ये लेकर आया होगा लाइटर एलिमेंट्स? लाइटर एलिमेंट्स, जैसे अभी भी वोल्केनो से बाहर आता है लाइटर एलिमेंट्स, एंड बाहर लाकर डिपॉजिट किया होगा एज मैग्मा, एज लावा, ये देखिए। एंड टेल मी स्टूडेंट्स, जब यही लावा डिपॉजिट हुआ होगा तो सबसे पहले कंटिनेंट्स, माइक्रो कंटिनेंट्स नाम पड़े थे, मैंने यही बताया था आप लोगों को स्पेशल क्लासेस में। And gradually it became macro continents. Please see my classes on special classes over this topic. So now this is the Indian Express explained page. ये क्या कह रहा है? The first micro continent, small size continent was in Singhbhum in Jharkhand. ये देखिए, in the whole of the world. ये देखिए, Earth's first landmass emerged in Singhbhum. A study has conveyed. कितना पुराना? 3.2 billion years back the first continents came up on the earth planet. Getting the point students? क्योंकि यहाँ के sandstones पाए गए हैं और उसमें उसका एज बहुत पुराना गैस किया जा रहा है। इट्स ऑल अबाउट गैस वर्क। गैस वर्क कहीं कहीं काम दे जाता है, आपके केस में काम नहीं देगा यूपीएससी में गैस करने से, ठीक है, कि गैस करने जाइए क्वेश्चन का ये आंसर है, ये आंसर है, ठीक है, गैस नहीं होता यूपीएससी में, लेकिन यहाँ पे साइंटिस्ट लोग गैस करते हैं विद सम डेटा एंड दिस रिसर्चेस, एंड दे हैव फाउंड आउट सिंघभूम वाज द फर्स्ट माइक्रो कंटिनेंट ऑफ द प्लैनेट अर्थ। इसे याद कर लीजिएगा, ज्योग्राफी में कोई टॉपिक आ जाए, प्लेट टेक्टोनिक्स कोई सवाल आ जाए मेन्स में, एनी क्वेश्चन कम्स अप ओवर मेंटल कन्वेक्शन सेल्स, एनी क्वेश्चन कम्स अप ओवर मेंटल प्लूम थ्योरी, आ चुका है पहले सवाल, लिंक दिस टॉपिक, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सो दिस वॉज ऑल अबाउट द न्यूज स्टूडेंट्स टूडे, ठीक है, एक दो न्यूज रह गए हैं लेकिन मैं कल ये पढ़ाऊंगा। ये देखिए न्यूज रह गए हैं, टॉयज इन PLI स्कीम, एक इंडियन इकोनॉमी का न्यूज है, एंड फिशरी सब्सिडीज, और आज हम लोगों ने क्या क्या देखा आप देख सकते हैं, आज एपेक देखा हम लोगों ने, एक रिविजन ले लिया जाए, हम लोगों ने बेलारूस यमल गैस पाइपलाइन देखा रशिया से, एपेक एंड कोल्ड वॉर देखा, चाइना US क्लाइमेट कोऑपरेशन देखा, ठीक है, एंड उसके बाद देखिए हम लोगों ने देखा फिर साउथ अफ्रीका लास्ट एपार्थाइड प्रेसिडेंट, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन का ये न्यूज़ था, ठीक है, एंड नेक्स्ट डिफेंस वर्सेस एनवायरनमेंट डिबेट देखा, ब्रह्मोस का डिबेट देखा, देखा कि ये रास्ता है लेकिन सही रास्ता कम्प्लीटली नहीं है, एक ऑल्टरनेट रास्ते आने चाहिए यहाँ पे, ठीक है।
एंड फिर हम लोगों ने देखा चार धाम हाईवे क्या है, फिर हम लोगों ने देखा नीलगिरी तार नंबर्स क्या हैं, शोला ग्रासलैंड्स क्या हैं, एंड दैट्स वी ऑल्सो सॉ अबाउट द अर्थ फर्स्ट लैंडमास इन मोहिनी सिंह भूम. सो दैट्स इट स्टूडेंट्स फ्रॉम माई साइड फॉर टुडे. आई होप यू एंजॉयड द सेशन कम्प्लीटली एंड करंट अफेयर्स इज ऑल अबाउट इंटरेस्ट इंटरेस्ट एंड इंटरेस्ट. दैट्स इट. ठीक है, तो मिलते हैं नमस्कार, जय हिंद. मिलते हैं स्टूडेंट्स द कंसेप्ट यूट्यूब चैनल पर एडिटोरियल डिस्कशन के साथ 30 मिनट्स फ्रॉम नाउ ऑन. और आदत बना लीजिए आप सुबह में करंट अफेयर्स की क्लासेस की. ठीक है, दो क्लासेस ये देखिए, एक लेट्स क्रैक यूपीएससी पर जो आप अभी कर रहे हैं करंट अफेयर्स एक्सप्रेस, और एक ऑन द कंसेप्ट यूट्यूब चैनल जहाँ पे आपकी एक एडिटोरियल एंड आर्टिकल डिस्कशन. ठीक है, ओके, रिवीजन पेज मैं पुट अप कर दूंगा पीडीएफ में कल से. ठीक है, नो नीड टू वरी. एडिटोरियल अपॉन द सेकंड. ठीक है, सिंहभूम इज इन झारखंड. ओके, नमस्कार स्टूडेंट्स, जय हिंद. लेट्स मीट इन 30 मिनट्स फ्रॉम नाउ ऑन द कंसेप्ट यूट्यूब चैनल.